बोर्नो रेन फॉरेस्ट लगभग 20,000 वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल को दुनिया के सबसे खतरनाक जंगलों में से एक माना जाता है। यह जंगल इतना घना और खतरनाक है कि यहाँ पर 380 प्रजातियां के खतरनाक पक्षी, औरतों और 15,000 प्रकार के अजीबो-गरीब पेड़ पौधे पाए जाते हैं। और यहाँ पर ऐसे ऐसे विचित्र प्रकार के जानवर पाए जाते हैं जिनके बारे में हम इंसान कल्पना भी नहीं कर सकते। वैसे क्या आप इस जंगल में कभी जाना चाहोगे? कमेंट करके जरूर बताना। और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो को देखने के लिए